जय जगन्नाथ दर्शक बंधु, आशा करें आपण मैंने भले थे। आज पवित्र रथयात्रा दिवस आपण मान हार्दिक शुभेच्छा एवं आमर भगवान को पाखे एति मिनती जे ये जो कोविड अच्छे ताकू जल्दी विश्व हटाई दिंतु एवं समस्त बहुत सुस्थ रखु, समस्ते एंजॉय करंतु आगु जमती एंजॉय करते बाहर को बाहरी पारंतु लोक मान संगे मिसी पारंतु एतिकी जगन्नाथ पाखे मिनती। तो आज आप देखिपारे पवित्र रथ यात्रा मु जगन्नाथ बलभद्र सुभद्रा यही 3टी मूर्ति मु ऑनलाइन मगैली। फॉर्चुनेटली मते मिल जाता एवं से एमती ड्रेस भी मते मिल जाता मुकुट सहित। तो आप आशा करें आपण मानक भल लगे यहाँ मत तो बहुत भल लगुच। मो पाखे एमती मूर्ति नाला गोटे छोट मूर्तिटे थिला जोटा कि पानी रे गाधे हम सब पूजा करी हम, बट एमती डेकोरेटिव टाइप रो नाला। थैंक गॉड मते मिल पाला। आपण चाहिए ट्राई कर पारे, जो मैंने ओडिसा रे अछन तो इजिली अवेलेबल हो जीवो, ऑनलाइन देखा दरकार ना। फिर भी जदि आप ऑनलाइन मगाऊ चाहते बाहर किए अच्छा ताले आप अमेजन ट्राई कर पारे। ओके, तो आज टॉपिक को आम आसवा। मु कहवाक चाहूँगी शिशु मानकर कोल्ड एंड कफ विषय। कोल्ड एंड कफ जिते बड़े शिशु मान हुए 6 मास भितर पिला माने बेसी कष्ट रुहति कहीं से कफटा को बेसी तलू माने ढोकी पारंतनी कि नाक पटे से बाहर कर पारती से जान ना केमती करा। तो से समस्ते बहुत चिंतित होती। आमर पिला को भी जो होता 6 मास भितर गोटे थर होता फर्स्ट मास ही होता कफ, बहुत जोर कफ हो जाता। एत जोर कफ होता आम टेंशन होता कफटा केमती बाहर, तार कफटा माने फॉर्मुलेट होगी आसूला घड़घड़ होता कि से बाहर कर पारा कि ढोकी भी पारा। तो ताकू लर्न करने को बहुत टाइम लगे से गुड़ा पिला। तो से कौन कौन घरोई उपचार अच्छी आसतु से विषय में कहबी। एवं आपण जिते कोल्ड एंड कफ हो ऑब्वियसली आप आग डॉक्टर मानक देखेबे, किंतु आजिकल तो डॉक्टर पाखु जावा पूर्व फर्स्ट घरोई उपचार करने को बेसी समस्ते कहते। से फीवर नथिले जावा कथा नहीं, सेटा भी ठीक। तो कोल्ड एंड कफ हेले कौन आग उपचार करेंगे मुझे 5टा पॉइंट खंडे कहबी। तो फर्स्ट हूँ ब्रेस्ट फीडिंग भल करूँ। जदि जो माँ मैंने ब्रेस्ट फीडिंग करुँच फर्स्ट मास तो निहाती समस्त करुँच, तो आप चेष्टा करूँ फ्रिक्वेंटली ब्रेस्ट फीडिंग करें। ब्रेस्ट फीडिंग गोटे एते भल जिनस माने माँ क्षीर एते सब क्वालिटी थाए सेटा शिशु मानकर खाद्य सहित सेटा मेडिसिन भी होता है। तो जिते ब्रेस्ट फीडिंग करेंगे कफटा से शीघ्र पलैब, तो आपको बेसी टेंशन लगे। 2 रे आप स्टीम दिंतु। गोटे बॉटल सैनिटाइजर अच्छी से पानी पकेले तार बहुत स्टीम आसे, सेटा आप ट्राई करेंगे। ना पाखे जब स्टीमर किसी अच्छी आप स्टीमर भी देकी छुआ मान मुह आगे से बाष्पटा जमी मुहर लगे नाक पटे से पशिब हेले कफ गुड़ा मेल्ट हो परिश्रा हो ना पाटी बाटे हो बाहरी आसो। तो स्टीम देवाक आप निहाती ट्राई करेंगे। 3 है आप मस्टर्ड ऑयल माने सोरिष तेल एवं रसुण को गरम करिकी पादरे भलरे पादरे मालिश करा बहुत भल दरकार। कहीं पादरे जिते सोरिष तेल रसुण आप मालिश करेंगे कफटा बेसी मेल्ट हम। एवं आप चाहिए सोरिष तेल अर्जेंट पकईकी गरम करके भी मालिश करें, सेटा भी बहुत उपकारी होता है। तापर हूँ आप गरम कपड़ा अच्छी माने गरम पानी रे कपड़ा को चिपुड़ी की तार भलरे मसा माने जहरे से भल थपड़ेबे, जहाँद्वारा कि जो टिके टेम्परेचर आसू थाए ताले सेटा रिमिशन कर बेसी टेम्परेचर हेनी। किंतु आपण जब फीवर बेसी हो 100 रु अधिक हो डॉक्टर पाख जातु। जदि 100 भितर अच्छे आप ट्राए करूँ जिते स्पंजिंग करेंगे जिते देह फ्रिक्वेंटली अध घंटे कि किसी मिनट जदि आप अध घंटा 45 मिनट अंतर जिते स्पंजिंग करेंगे ज्वर जमा हेनी से रेमिशन कर। एवं आप चाहिए से जो माने स्पंजिंग कपड़ा अच्छे जोटा टिके अल्प उषुम पानी स्पंजिंग करेंगे, बेसी ठंडा ही नथिबो कि बेसी भी गरम ही नथिबो, पूरा नॉर्मल लुक वार्म जोटा
से जो पानी रे स्पंजिंग करचंती सेटा शिशुर छाती ऊपर देबे आउ नाक पाखे देबे से बाष्पटा से जेंति बेसी नब जते गरम ताकू छाती पाखे रहबो पेट को जमा देबेनी पेट गरम हे जिवो एवं तांकर पतला झाड़ा स्टार्ट हे जिवो तो आपण ट्राई करिवे जे तांकू नाक बाटे से जेते गरम जिंस नै परिबे तापरे आपण चाहिले नासाल ड्रॉप दे परिबे देखो जे देखंतु नासाल ड्रॉप एमती एटा मिले एटा गोटे किछि नै एटा होची गोटे सलाइन वाटर एटा सेमते किछि प्रॉब्लम नै आपण दे परिबे शिशु मानन को 6 मास भितरे तो नासाल ड्रॉप देले तांकर जो थाए चोक हे थाए नाक पटे हला कि छाती रे चोक हे थाए सेटा नाक रे तांकर जो निश्वासटा नै पारंती नै से नासाल ड्रॉप जगह तांकर निश्वासटा नाक सब खोली जाए निश्वास भल नहीं पारती ड्रेस अप करंतु तांको कान एवं टोपी भलरे पिंधंतु सेटा तो प्रायतः समस्त करंती बट सेटा बहुत इम्पोर्टेंट भी तापर आपण तांको फुटा पानी दे परिबे फुटा पानी तो 6 मास भितर शिशु मान को देई हबनी तो आपण कौन चाहिए फुटा पानी रे टिके गरम टिके अधिक थो जोटा कि तंटी रे बाजिले भल लगे माने पी होतबो तंटी टिके बाजिले भी तो गरम भलिया हेतिबो तो सेमती टिके गरम थिबो सेथिरे फॉर्मूला पके कि आपण तांको जेथर भी देले तांकर जो कफटा मेल्ट हो जाए आशा करें आपको ये पॉइंट्स गुड़ाक सब भल लगे एवं आउ किछि पॉइंट्स मो पछे निहाती शेयर करी थैंक यू जय जगन्नाथ।